हेलो फ्रेंड्स, आई एम केपी जरा फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊंगा मारुति सुजुकी इको में BS6 के बारे में। इसमें क्या है, जो जब हम हॉर्न मारते हैं इस तरह से, जब हॉर्न मारते हैं तो इसका हॉर्न जो वॉल्यूम है काफ़ी कम है। तो क्यों कम है और क्या प्रोसेस होता है क्या नहीं, और किस तरह से हम कटआउट इसमें इंस्टॉल करते हैं, इसी तरह के एक से एक मज़ेदार वीडियो लाते रहते हैं। अब तक मेरे चैनल का सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि इसी तरह के एक से एक मज़ेदार आपके लिए वीडियो लाते रहोगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। चलिए पहले आपको इसका हॉर्न मार के बता दो किस तरह का बज रहा है। देखिए किस तरह का बज रहा है, एकदम जिस तरह से कंपनी में एकदम नॉर्मल दिया होता है उस तरह का बज रहा है। ओके, सो फ्रेंड्स, यहाँ पे हम क्या करने वाले हैं, यहाँ पे आपको पता ही है, ये दिख रहा है आपको हॉर्न कटआउट हम इंस्टॉल करने वाले हैं। देखिए यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है आपको SBH, सारा का सारा फंडा इसी में 3 अक्षरों में। देखिए यहाँ पे इंस्टॉल किए, पुराने हमने जो बड़े ऑन होते हैं 2 इंस्टॉल यहाँ पे किए, और यहाँ पे जो कंपनी ऑन देती है यहाँ पे इंस्टॉल किया है हमने। तो मैं आपको इसकी सारी प्रोसेस बताता हूँ। ये जो आप देख रहे हो, ये वाला जो बीच में ये वाला, ये मेन वायर है, ये B में लगेगा हमारा। अंदर से हमें लेना होता है मेन में, तो B में लग गया। और जो आप ग्रीन कलर का दिखाई दे रहा है आपको, ये हमें ऑन में फिट करना है H में। और दूसरा जो है वो हमें ब्लैक आप देख सकते हो, वो हमें S में फिट करना है माइनस में। तो यहाँ पे हमारा जो हॉर्न कटआउट वायरिंग है वो चल रहा है। तो मैं आपको नज़दीक ला के बताता हूँ किस तरह से हमें करना होता है। देखिए यहाँ से थोड़ा धूप होने की वजह से थोड़ा सा कम दिखाई दे रहा है, वरना आपको एकदम क्लियर ही दिखाई देता है यहाँ पे। ओके, HBS ये यहाँ पे हमने ऑन में दे दिया, और ये माइनस वो भी हमने ऑन में दे दिया अर्थिंग में। और ये मेन वायर है, जो अंदर से मेन वायर आता है वो है। तो इस तरह से हमें ऑन की पूरी वायरिंग करनी होती है। फ्रेंड्स, हमारा जब वायरिंग हो ही चुका है तो अब चलिए अब इसे टैपिंग कर लेते हैं कम्प्लीटली, ताकि अर्थिंग वगैरह ना आए बॉडी में और फ्यूज वगैरह ना उड़े। इसीलिए हमें इसकी जो वायरिंग है कम्प्लीटली हमें टैपिंग कर लेना होता है इस तरह से। और ये भी ध्यान देना है कि कोई भी जगह पे हमें वायरिंग जो क्या बोलते झुंड बोलते वो दिखाई ना दे, और एकदम कम्प्लीटली उसकी पोजीशन में चली जाए। तो इस तरह से हमें एकदम परफेक्ट टैपिंग कर लेना है। हमें लगना नहीं चाहिए कि हमने वायरिंग किया है। तो इस तरह से हमें वायरिंग कर लेना है। और यहाँ पे चले कटआउट जो है वो यहाँ फिट कर देते हैं। अब हमारा जो वायरिंग वगैरह है टैपिंग कम्प्लीटली हो चुका है। तो अब हमें इसे बजा के दिखा। तो आप खुद ही सोचिए कि ये लगाने के बाद आपको कितना फायदा हो सकता है। सो फ्रेंड्स, अगर आप भी अपनी कार में हॉर्न कटआउट लगवाना चाहते हो तो इसकी लिंक मैं अपनी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से आप परचेज कर सकते हो। सो फ्रेंड्स, इसी तरह के कार रिलेटिव में नॉलेजेबल वीडियो लाते रहता हूँ। अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब कीजिए ताकि मेरी अगली वीडियो आने पर आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। व्हाट्सएप नंबर और इंस्टाग्राम लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दी है, अगर आप चेक
से बात करना चाहते हैं तो आप बिंदास मेरे साथ बात कर सकते हो। इसी तरह की एक से एक बढ़िया टॉपिक वीडियो लाते रहते हैं। मिलेंगे फिर नए टॉपिक के साथ। बाय बाय, जय हिंद।